आओ आओ बच्चों आओ सुन लो एक कहानी, पंचतंत्र से चुन के लाए है अनूप की बानी। तो बच्चों आज की कहानी का नाम है आधी छोड़ सारी को धावे। मतलब इसकी मूल कथा है लालची कुत्ता। तो बच्चों एक शहर में एक कुत्ता रहता था, बड़ा पेटू था। जितना भी मिल जाए खाते रहता था। ओ उसका मन ही नहीं भरता था। वो सोचता था दूसरे कुत्तों का भी नोच लूं, दूसरे जगह से भी जहां तक हो सके सारा का सारा मैं ही खा जाऊं। है तो बच्चों एक बार की बात है, वो दिन भर खोज रहा था, उसे कुछ मिल नहीं रहा था खाने को नहीं मिल रहा था। बेचारा बड़ा परेशान था। खोजते उसे एक होटल के बाहर मांस का एक बड़ा सा टुकड़ा मिल गया। बहुत उसे मजा आया। तुरंत उसने मांस के टुकड़े को दांतों से दबाया और सुरक्षित जगह की खोज करने लगा। कुत्ता जब कोई चीज खाने होता है ना, तो कहीं किनारे की खोज करता है ताकि दूसरे कुत्ते उसे देखकर परेशान न करें। तो बस वो खोज कर रहा था। खोजते उसने सोचा कि नहीं, इस शहर में बहुत भीड़ है, हर जगह कुत्ते मिलेंगे। तो उसने थोड़ा शहर के बाहर जाने की सोची। बाहर जाते हुआ क्या कि एक रास्ते में नदी पड़ती थी। नदी के ऊपर एक छोटा सा लकड़ी का पुल बना हुआ था। उस पर से वो चढ़ के उस पार उसने सोचा कि उस पार चला जाऊंगा तो कोई भी कुत्ता वहां पर हमें नहीं मिलेगा, तो मैं आराम से बैठ के खाना खाऊंगा। अपना ये मांस का टुकड़ा जो है उसको खूब आराम से चबा के खाऊंगा। तो उसने किया क्या कि बस उस पुल के ऊपर चढ़ा। जब नदी के बीच में पहुंचा है वो, तो उसने देखा कि अरे ये तो नीचे हमारे कोई एक कुत्ता और है जो कि मांस का टुकड़ा लेके जा रहा है, क्योंकि नदी में उसको अपनी परछाई दिखाई दी। तो उसके मन में लालच आ गई। उसने सोचा कि अच्छी बात है, मैं तो इसे खाऊंगा ही खाऊंगा, उसका भी छीन लेता हूं। बस उसने नदी में के आगे, वो पुल के आगे मुंह निकाल कर झांका तो देखा कि हाँ वो कुत्ता है। तो बस उसने किया क्या कि उससे छीनने के लिए भौंकना शुरू किया। और उसका मांस का टुकड़ा जब नदी में गिर गया। अब तो बेचारा बहुत पछता रहा था कि लो, बच्चों का हाथ कहते हैं ना, आधी छोड़ सारी को धावे, आधी बचे न सारी पावे। आदमी लालच में अपने थोड़े से सामान को, अपने पेट भरने भर के सामान को छोड़कर दूसरों का भी नोचने की कोशिश करता है, दूसरों का भी लेने की कोशिश करता है। तो आधी छोड़ा उसने, सारे के लिए दौड़ गया कि हमें सब चाहिए, और आधा बचा उसके पास और न सारा मिला उसको। तो इस तरीके से बच्चों लालच नहीं करनी चाहिए। तुम्हें जो कुछ भी मिलता है उतने को पाकर खूब खुश रहो, संतुष्ट रहो और अपने जीवन में तरक्की करो। चलो आज की कहानी बस इतनी सी, ठीक है? हम लोग मिलते रहेंगे।